नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेडिकल जानकारी में। गाइस, यूट्यूब पे काफ़ी बड़ी बड़ी बीमारियों के बारे में सभी यूट्यूबर्स तो बताते ही हैं, लेकिन हम आज बात करने वाले हैं छोटी सी छोटी चीज़ में। जैसे कि बरसाती मौसम में जैसे जब बरसात होती है तो उस समय क्या होता है, क्लाइमेट कभी ठंडा रहता है कभी गर्म रहता है, और उस समय जुकाम होना, गले में दर्द होना, खांसी होना जैसे सिम्टम्स आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ जैसे कि ऐसा लगता है कि बॉडी पूरी टूट गई है, बॉडी में पूरी वीकनेस लगी रहती है। तो कैसे आप उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं? क्या आपको इसमें मेडिसिन लेनी चाहिए जो इस प्रकार की कंडीशनों में यूज़ किया जाता है? तो सारी कंडीशनें इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किन किन कंडीशनों में आपको कौन कौन सी दवाइयां लेनी चाहिए। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। गाइस, बदलते मौसम के समय आपको 2-3 सिम्टम्स ज़रूर देखने को मिलते हैं। पहले कि जुकाम, दूसरा गले में दर्द होना और वीकनेस होना, या फिर आपको छींके आना, ऐसे महसूस होना बहुत ज़रूरी होता है। और ये चीज़ें आपको बहुत ही ज़्यादा कॉमनली देखने को मिल जाता है। तो हम बात करेंगे इसी के बारे में पूरी तरीके से। अगर आपको ये चीज़ें देखने को मिल रही है, जैसे सर्दी हो रही है, जुकाम हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, खांसी हो रही है, तो आप इसमें मेडिसिन ले सकते हैं। जिसमें पहली मेडिसिन आती है सुडीन कोल्ड। ये दोस्तों एक एंटी कोल्ड टैबलेट होता है। इसमें कैफीन, पीसीएम प्लस आपको फेनोफिलामाइन, क्लोरोफिनामाइन जैसे इसमें इंग्रीडियंट्स देखने को मिल जाते हैं जो एंटी कोल्ड पूरी तरीके से काम करती है। जो जुकाम वगैरह में, बंद नाक में, छींकों में, एलर्जिक जुकाम हो रहा है तो उस कंडीशनों में इस टैबलेट्स का लिया जा सकता है। सुबह शाम आपने इस टैबलेट्स का यूज़ करना है। दूसरी टैबलेट आप इसमें ले सकते हैं एजिथ्रोमाइसिन 250 या 500 mg। अगर आप 250 का यूज़ कर रहे हैं तो आपको सुबह शाम लेनी है, और 500 का यूज़ कर रहे हैं तो दिन में एक ही बार इस टैबलेट का लेना है। ये एक एंटीबायोटिक है, एंटीबैक्टीरियल है। ये थ्रोट के इन्फेक्शन के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। जैसे गले में खराश हो रही है, बलगम बन गया है, गले में दर्द महसूस हो रहा है, या छींके आ रही है, साथ ही साथ जैसे कि बहुत ज़्यादा खराश होने से बलगम से जमता है बहुत ज़्यादा, तो इस कंडीशनों में एजिथ्रोमाइसिन जो होता है बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है अगर आपको गले में किसी प्रकार से परेशानी हो रही है तो। इसके साथ साथ ही आप तीसरी टैबलेट ले सकते हैं जीरोडोल पी, जिसमें एसिक्लोफेनेक प्लस पैरासीटामोल होता है। अब बेसिकली कई लोग ये कहेंगे कि भैया सुडीन कोल्ड में तो पैरासीटामोल है ही है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ अगर आपको जीरोडोल पी लेनी है और बहुत ही ज़्यादा गले में दर्द होता है तो दिन में एक बार आप इस टैबलेट्स का यूज़ कर सकते हैं, जो काफ़ी बेहतरीन तरीके से आपके दर्द में, सूजन में काम करने में मदद करती है, क्योंकि ये एक एंटीपायरेटिक साथ ही साथ और एनाल्जेसिक ड्रग्स होता है जीरोडोल पी के नाम से, जो एक एक्स्ट्रा के तौर पर आप इस टैबलेट्स का ले सकते हैं। इसके साथ साथ आपने एक एस्टेरॉयड का यूज़ ज़रूर करना है, क्योंकि बदलते मौसम के जब होता है तो इस कंडीशन में एस्टेरॉयड के बिना कहीं पर भी काम नहीं चलता है। तो इसमें आप ओमनोकोर्टिल 10 mg ले सकते हैं सुबह शाम के तौर पर, क्योंकि ये एलर्जी कंडीशन को दूर करता है, इन्फ्लेमेशन को रोकता है। जैसे कि कभी कभी क्या होता है, श्वास नली में किसी प्रकार सूजन आ जाती है तो उसको भी बंद करने में मदद करता है, और छींक को रोकने में भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से काम करता है। अब ये तो जो ट्रीटमेंट हो गया कि भैया आपको जुकाम हो रहा है और गले में दर्द हो रहा है और खांसी हो रही है, तो आप ये चीज़ें ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको सिर्फ और सिर्फ गले में दर्द हो रहा है तो आपने क्या टैबलेट लेनी है? तो आपने इसमें क्या लेना है, जीरोडोल पी टैबलेट लेना है, एजिथ्रोमाइसिन लेना है और ओमनाकोर्टिल ले लेना है। तो ये तीनों आप इस प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। अगर बहुत ही ज़्यादा खांसी है तो खांसी के लिए बहुत अच्छा सिरप आता है एलेक्स सिरप, जो एलेक्स, या फिर आप ले सकते हैं जेडेक्स के नाम से, जो काफ़ी बेहतरीन तरीके से काम करता है, क्योंकि ये एक एथिकल सिरप होता है और ब्रांडेड तौर पर आप इसको यूज़ कर पाएंगे। तो गाइज़, ये था कुछ आज का वीडियो जिसमें हमने आपको बताया है कि अगर आपको जुकाम, गले में दर्द, खांसी हो रही है तो आप कौन सी मेडिसिन ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको नॉर्मली गले में दर्द हो रहा है और खांसी हो रही है तो आप कौन सी मेडिसिन ले सकते हैं। इसके साथ से आता आपने पानी का कैसे यूज़ करना है। आपने ना ही ज़्यादा गर्म पानी लेना है, ज़्यादा ठंडा पानी लेना है। अगर आप नॉर्मल फिल्टर का पानी पीते हैं तो वही आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेटर होगा। इसके साथ ही साथ अगर गले में दर्द हो रहा है तो नॉर्मल पानी के साथ नमक डाल के गरारे का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अभी मौसम हो रहा है एकदम से ठंडा हो जाता है, एकदम से गर्म हो जाता है, जिसकी वजह से आपके गले में ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। जितने हो सके ठंडे से आप बच के रहिए इस समय। हालांकि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है, लेकिन ठंड का समय है, बरसात का समय है, तो इसलिए आपको एलर्जी या बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन होने की बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। तो गाइज़, ये था कुछ आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलता है अपने नई वीडियो में। ओके बाय, टाटा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।